वेलकम टू आकाशवाणी टेक। और आज हम बताने वाले हैं कि टाटा गाड़ी में मेरे क्या क्या डिफेक्ट्स आए हैं अब तक के जो जो मुझे लगे हैं। तो उम्मीद तो नहीं थी भाई टाटा से, पर फिर भी काफ़ी अच्छी गाड़ी है। डिफेक्ट के देखें तो जो इसके फ़ायदे हैं वो ज़्यादा हैं, डिफेक्ट कम है। पर ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया गाड़ी है, लेकिन डिफेक्ट्स भी हैं इसमें। तो मैंने अब तक ये चला चुका हूँ, मैं इसमें दिखा देता हूँ। अब तक ये गाड़ी चल चुकी है 544 किलोमीटर। और अब मैं बताता हूँ इसके डिफेक्ट। सबसे पहला डिफेक्ट तो भाई इसका फिटिंग इशू है भाई, सबसे पहले तो ठीक है। फिट ढंग से नहीं कर रखी इन्होंने। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए कितना गैप है ना। तो ऐसे काफ़ी जगह ऐसा है कि इसमें अच्छे से फिट नहीं किया गया। और ये देखिए यहाँ पे काफ़ी गैप है, ये अजीब सा लगता है। ये देखिए एकदम अच्छी फील नहीं आती और आवाज़ भी आती है। और जो ये देखिए इसका जो यहाँ पे देखिए कितना स्पेस है, तो ये अच्छी तरीके से फिटिंग नहीं हो रखी यहाँ पे, और काफ़ी जगह से ये फिट नहीं है। और दूसरी इसमें आवाज़ की इशू है। एक तो इसके यहाँ से आवाज़ आती है, ऐसे कुछ करके आवाज़ आती है यहाँ से, और एक पीछे से बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लग गई है, खड़खड़ कैसे आवाज़ आती है। तो दूसरी इसमें मुझे खामी यही लगी कि बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है इसमें। और इंजन नॉइज़ भी काफ़ी आती है इसके सामने से। जैसे मैं इंजन की आवाज़ आपको दिखाता हूँ, मैं इसका फ़ैन बंद कर देता हूँ, आप सुन सकते हैं कैसी आवाज़ है इंजन की। तो काफ़ी आवाज़ आती है, जैसे आप चलते हैं ना तो और ज़्यादा आवाज़ करती है ये बाहर से। तो मेरे को लगा ये कि इसमें इंजन नॉइज़ ज़्यादा है, तो मैं बंद कर देता हूँ इसे। और ये देखिए ये अजीब सा है, ये अच्छा नहीं लगता है। ऐसे थोड़ा सा ऐसे चिपका हुआ होता तो ये काफ़ी बेटर लगता, पर ये बाहर निकला हुआ है। ये देखिए इस तरीके से होना चाहिए था। और ये भी अजीब सा है, जैसे ऐसे पकड़ के गत्ता सा बिल्कुल। ठीक है, तो ये भी मुझे अच्छा नहीं लगा टाटा की कार में। और तीसरी प्रॉब्लम मुझे आई है कि गियर शिफ्टिंग में जैसे ही मैं गियर लगाता हूँ तो ऑटोमेटिकली न्यूट्रल हो जाता है। मैंने और वीडियोस देखी, उसमें भी ऐसा ही हो रहा है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जैसे आप ट्रैफिक में फंस जाते हो और न्यू आप ड्राइवर हैं, तो जैसे ही आप इसको लगाते हैं तो न्यूट्रल में हो जाता है, लेकिन आप एक्सेलरेटर देते हैं तो गाड़ी आगे नहीं बढ़ती, क्योंकि ये न्यूट्रल हो रखा होता है। तो आपको थोड़ी परेशानी होती है इसमें। तो यही कुछ डिफेक्ट्स हैं जो मुझे लगा कि अच्छे नहीं हैं। तो यही कुछ ऐसे डिफेक्ट्स हैं जो मुझे लगा कि मुझे पसंद नहीं आए बिल्कुल भी।